Okay. So student, I hope you are doing well. तो आशा करता हूँ सब लोग सुस्त तंदुरुस्त और सही से अपना पढ़ाई लिखाई कर रहे हैं स्कूल में. सो टुडे इस चैप्टर, ये जो चैप्टर है आपका, इसका ये प्रकाश या फिर लाइट जो चैप्टर है उसका ही पार्ट टू है, जो कि आपके सिलेबस में यही चैप्टर ज़्यादा इम्पोर्टेंस है इस पार्ट में. दैट्स वाई आई रिकॉर्डिंग दिस लेक्चर इन हिंदी एंड इंग्लिश. सो आप लोगों के लिए ये सही होगा, इट विल बेनिफिशियल फॉर बोथ स्टूडेंट. दोज आर एक्चुअली वेरी interested in Hindi lecture and also have a lot of doubts if they have. So start with this concepts of luminous and illuminated objects. So luminous objects are those objects which have their own light, that means they can create the light. These luminous objects are stars, like light, the battery produced light, or torch, and also the bioluminescence, like the when we have some insect or some organisms, some animals, they can produce their light using some biochemicals. So that are the luminous objects. Illuminated objects are those objects which do not have their own light but get illuminated and they reflect the light, and we can see those things. So examples are there. It is the examples like moon. Moon is not a luminous object, it is a illuminated object, because moon reflect the light of sun, right? Also the different mountains, like, and also the clouds, these are the illuminated objects. And luminous objects are stars, the fire, also its switch, like any light bulb and candle. These are the things we think because of the reflection of light. That is very, I've already explained that Al Hazen actually proposed that thing, that our eyes do not exhibit, like, emit light. It is the light which actually reflect back to our eyes, and then we can see the things. So that's why he's like father of optics, Al Hazen. You have to remember the name. So this is how you can see the things. So how the light behaves, that is very important. First one is reflection of light. So reflection occurs when the wave, the light waves, bounces off. It is not a wave actually. According to Newton, already I have explained that thing. Okay. Newton, आइज़ैक सर आइज़ैक न्यूटन ने क्या किया था, एक एक्सपेरिमेंट किया था उन्होंने कि एक प्लेट, मेटल प्लेट था, उसके ऊपर मेटल बॉल थ्रो किया था. तो जैसे ही बॉल बाउंस करके से उल्टा साइड में चला गया, ही ऑल्सो थॉट के लाइट भी ऐसे बिहेव करता है. सो दैट वे ही एक्चुअली एक्सप्लेन द फिनोमिनन ऑफ रिफ्लेक्शन. तो रिफ्लेक्शन में क्या होता है कि लाइट एक्चुअली बाउंसेस ऑफ फ्रॉम एनी सर्फेस एंड स्ट्राइकिंग, और वेन इट इज स्ट्राइकिंग एनी बेरियर, दैट मीन्स वेन light cannot penetrate that object, cannot, like, it is not a transparent object, it is a kind of opaque or something like reflective object. So they, in that case, what happened, the light actually reflect back, bounces back to the, from that surface. It is known as reflection. So aap log jo mirror mein dekhte ho, that is the reflection of light. Not only that, sometimes what happened, if you have any metal things like knife or any metal object, when you, like, can see yourself in that metal object, that is also kind of reflection. Or it sometimes glows, and it so jo chamakta hai, that is also kind of reflection. Three things that affect how light is reflected. Surface of the object is very important. लाइट कैसे रिफ्लेक्ट करता है, इस ये डिपेंड करता है कि सरफेस का नेचर कैसा है. अगर ये स्मूथ नेचर है तो अलग टाइप का आपका रिफ्लेक्शन होगा. अगर रफ है, इरेगुलर है, तो अलग टाइप का होगा. देन सेकेंड थिंग इज़ द कलर ऑफ द ऑब्जेक्ट.
तो रिफ्लेक्शन अगर आपका बैकग्राउंड के ऊपर भी डिपेंड करता है कि बैकग्राउंड कैसा है और वो कौन सा कलर का ऑब्जेक्ट है। तो सेकेंडरी सर शेप ऑफ द ऑब्जेक्ट, ये भी डिपेंड करता है कि कैसा शेप का है ऑब्जेक्ट, तो उसके ऊपर आपका रिफ्लेक्शन डिपेंड करता है। तो फर्स्ट वन इज सरफेस ऑफ द ऑब्जेक्ट, तो क्लियर वर्सेस डिफ्यूज रिफ्लेक्शन। तो क्लियर सरफेस में क्या होता है, स्मूथ सरफेस है, क्लियर डिफ्यूजन होगा। कैसे कि लाइट एक लाइट बीम है, मतलब द पैरेलल रेज आर फॉलिंग ऑन द स्मूथ सरफेस। तो जो पैरेलल रेज रेड कलर का ये दिख रहा है, ये आपका एक स्मूथ सरफेस में गिर रहा है, ये आपका इंसिडेंट रेज है। रिमेंबर दैट दिस रेड पार्ट इज द इंसिडेंट रेज एंड दिस ब्लू पार्ट इज द रिफ्लेक्टेड रेज। अगर बीच में अगर एक ही हम लोग ऐसे रे को पकड़ेंगे कि रेड एक वाला पकड़ो और एक ब्लू वाला को पकड़ो जो कि उसका रिफ्लेक्शन है, तो इसके बीच में जो है कि नॉर्मल ड्रॉ कर सकते हो, दैट नॉर्मल एक्चुअली क्रिएट टू डिफरेंट एंगल बिटवीन दैट नॉर्मल दैट रिफ्लेक्टेड रेज एंड द इंसिडेंट रेज, क्रिएट द टू डिफरेंट एंगल। जो आपका लेफ्ट पार्ट पे जो एंगल क्रिएट होगा दैट इज नोन एज द व्हाट, दैट इज इन एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन में कौन सा पार्ट हो हम लोग देखेंगे उसको। ओके फर्स्ट वन इज, तो अच्छा हम लोग ये बाद में इसका भी आपका एक्सप्लेनेशन होगा, तो पहले हम लोग इसको क्लियर कर लेते हैं डाउट कि ये जो आपका फर्स्ट रिफ्लेक्शन इज है स्मूथ रिफ्लेक्शन। तो स्मूथ शाइनी सरफेस आर देयर, तो जहाँ पे लाइट दैट इज एक्चुअली रिफ्लेक्टेड बैक एंड इट इज क्लियर, इट क्रिएट ए क्लियर रिफ्लेक्शन। डिफ्यूज में क्या होगा कि इरेगुलर सरफेस है, सरफेस ऐसा स्मूथ नहीं है, दैट इज ए इरेगुलर सरफेस। सो लाइट विल नॉट ट्रैवल इन ए स्ट्रेट लाइन, इट विल ट्रैवल इन डिफरेंट वे, सो दैट इज द डिफ्यूज रिफ्लेक्शन। तो स्कैटरिंग होता है उसमें, क्या स्कैटरिंग मतलब फैल जाता है लाइट जहाँ पे। ये कब होता है, हम लोग जैसे मूवी थिएटर में जाते हैं, मूवी थिएटर में दे आर यूजिंग द दिस काइंड ऑफ रफ स्क्रीन। वाई रफ, बिकॉज लाइट अगर स्मूथ रेगुलर रिफ्लेक्शन होगा मूवी थिएटर में तो एक पार्ट में जो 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 ऑडियंस या फिर जो व्यूअर्स होंगे वो एक पार्ट के लोगों को ही दिखेगा, पूरे हॉल में नहीं दिखेगा, पूरे मूवी थिएटर में नहीं दिखेगा। दैट्स वाई रफ सरफेस यूज़ किया जाता है, वाइट कलर का रफ, वाइट कलर होता है उस जो स्क्रीन होता है, वाइट कलर होता है उसका एंड रफ सरफेस होता है उसका, राइट। नाउ दिस इज अ स्पेक्यूलर एंड डिफ्यूज रिफ्लेक्शन। स्पेक्यूलर मतलब सेम, रेगुलर रिफ्लेक्शन मतलब स्मूथ सरफेस है, रेगुलर जैसे इंसिडेंट रेज एंड द रिफ्लेक्टेड रेज, एक्चुअली इट इज इन दिस क्रिएटिंग स्ट्रेट लाइन, बट इन केस ऑफ डिफ्यूज ड्यू टू द इरेगुलर सरफेस इट इज क्रिएटिंग स्कैटरिंग इफेक्ट, मतलब देयर इज नो रेगुलर लाइक इंसिडेंट रेज एंड रिफ्लेक्टेड रेज आर एक्चुअली हैविंग द सेम लाइक सेम वे, दे कमिंग फ्रॉम सेम वे एंड दे एक्चुअली बाउंस बैक ऑन द सेम वे एंड अगेन, मतलब एक ही साइड में वो मतलब बाउंस कर सकती है, रिफ्लेक्ट बैक कर सकती है और डिफरेंट एंगल पकड़ सकती है। रिफ्लेक्शन का जो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन इज लाइक रेगुलर नहीं है, सेम नहीं है, ठीक है। नाउ रिफ्लेक्शन फ्रॉम द सरफेस ऑफ वाटर, ये देख लो कि स्मूथ सरफेस ऑफ वाटर होगा तो ऐसे रिफ्लेक्शन होगा, और अगर वेवी सरफेस मतलब ये आपका रफ सरफेस है तो ऐसे ही, तो आपका ये कलर ऑफ द ऑब्जेक्ट। नाउ कलर ऑफ द ऑब्जेक्ट, इवन नोटिस दैट द एस्फल्ट ड्राइववे सीम्स हॉटर ऑन अ समर डे देन ए कॉन्क्रीट साइडवॉक। तो ये आप देखो कि लाइट जो रिफ्लेक्ट कर रही है इसमें द कलर ऑफ द ऑब्जेक्ट के ऊपर डिपेंड कर रहा है। लाइट दैट इज नॉट रिफ्लेक्टेड फ्रॉम द सरफेस ऑफ एन ऑब्जेक्ट मे बी एब्जॉर्ब बाय द ऑब्जेक्ट। तो क्या होता है कि जो नेचर जो सब्सटेंस है उसके ऊपर भी डिपेंड करता है। तो आपको पता है कि लाइट जो ब्लैक कलर है दैट एक्चुअली एब्जॉर्ब लाइट, रिफ्लेक्शन कम होता है उसमें, एब्जॉर्प्शन ज़्यादा होता है, तो वो आपका एब्जॉर्ब कर रही है। तो ये देखो कैसे डिफरेंट डिफरेंट जगह में उसका रिफ्लेक्शन अलग हो रहा है, रिफ्लेक्शन फ्रॉम ए मिरर। तो मिरर ये आपका मैं यही में एक्सप्लेनेशन सबसे इम्पॉर्टेंट है कि जो रिफ्लेक्शन होता है, रिफ्लेक्शन में देखो जे दिस रेड वन इज़ द इंसिडेंट रे, ठीक है,
Now, this blue one is the reflected rays, and this one, this, and between these two, if we draw one a perpendicular line or a normal line on that part where these two lines are meeting each other, so वो जो आपका normal उसको बोलते हैं normal, ठीक है, and this normal actually create two different angle. The first one, the angle between the normal and incident ray is known as angle of incident, and the angle between normal and reflected rays are angle of reflection. ठीक है, तो the law of reflection, angle of incident equals to angle of reflection. This is the first law. But depend करता है, there is also one catch, that is the incident ray and the reflected ray and the normal should present in the same plane. मतलब एक ही plane में होना चाहिए. मतलब ये जो line आप दिख रहा है नीचे जहाँ पे ये surface bounce back कर रही है, ये surface जो है एक ही plane है इसका, मतलब different plane नहीं है वो, तब ये आपका reflection होता है ऐसा. तो ऐसे रिफ्लेक्शन में क्या होगा, जे इन एंगल ऑफ इंसिडेंट और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन दोनों सेम है. तो ये देखो, इक्वल एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन, तो इंसिडेंट ले रेज हर देयर, ये लाइट यहाँ पे आ रही है टॉर्च से एंड रिफ्लेक्ट करके ऐसे वापस जा रही है, राइट. तो टाइप्स ऑफ मिरर, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, देयर आर थ्री टाइप्स ऑफ मिरर. फर्स्ट वन इज प्लेन मिरर, सेकेंड वन इज कॉन्केव एंड कॉन्वेक्स. तो प्लेन मिरर क्या होता है, जैसे जब हम लोग जो बाथरूम या फिर लाइक समटाइम्स डिफरेंट अलमीराज जो होता है वहाँ पे प्लेन और फ्लैट मिरर यूज़ किया जाता है, जहाँ पे आप जैसे हो वैसे ही आपको दिखाएगा, ठीक है, वो जो रिफ्लेक्शन वैसे ही होता है. सेकेंड वन इज कॉन्केव. कॉन्केव में क्या होता है, जो उसका जो जो सेंटर पार्ट है, जब उसका बीच वाला जो हिस्सा है वो अंदर में धंसा हुआ होता है. एंड कॉन्वेक्स में क्या होता है, वो अंदर में सूजा हुआ, मतलब वो ही आपका बाहर निकला हुआ रहता है. और ये जो कॉन्केव में अंदर में वो धंसता है, मतलब वो अंदर में केव जैसा सिस्टम, मतलब केव बना रहा है, अंदर में उसका एक कैविटी बना गया है, वो दैट इज़ नोन एज कॉन्केव. ठीक है, कॉन्वेक्स में मतलब वो ऊपर वाला हिस्सा, मतलब वो बाहर आ रहा है, उसको बोलते हैं कॉन्वेक्स. तो ये आपको अगर समझना है इजीली तो आप देख सकते हो, प्रैक्टिकल एग्जांपल आपको यही है कि कॉन्वेक्स और कॉन्केव में क्या होता है, कि यू हैव द स्पेक्टेकल्स, मतलब जो चश्मा होता है उसमें दो तरीके का होता है, ठीक है, एक होता है कॉन्वेक्स और दूसरा है कॉन्केव. कॉन्केव का वो यूज़ होता है जब आप दूर बहुत दूर के जो चीज़ होते हैं जो लोग वो नहीं देख पाते, उनको कॉन्केव ऐसे ग्लासेस प्रोवाइड किया जाता है. और कॉन्वेक्स किन लोगों को दिया जाता है, जो सामने का जो चीज़ होता है वो नहीं देख पा रहे हैं, तो उनको कॉन्वेक्स पे दिया जाता है. तो प्लेन मिरर में फ्लैट सरफेस होता है, ये आप देख सकते हैं कि लाइट इज रिफ्लेक्टेड स्ट्रेट बैक रिजल्टिंग इन एन अपराइट इमेज, दैट इज एन सेम इमेज ऑफ द ओरिजिनल ऑब्जेक्ट. तो प्लेन मिरर में जो आप जैसे आप हो वैसे ही आपको दिखाएगा, या फिर जो भी है जैसे ऑब्जेक्ट है वैसे ही दिखाएगा प्लेन मिरर में, बिकॉज इट्स रिफ्लेक्टेड बैक इन ए स्ट्रेट लाइट. ठीक है, तो ये देखो सेम, जैसे जहाँ पे इंसिडेंट लाइट जो आ रही है वैसे ही इंसिडेंट लाइट उस सेम एंगल फॉलो, सेम नॉट सेम डिरेक्शन फॉलो करके फिर से बाउंस बैक कर रही है, सेम आपको दिखेगा. नाउ कॉन्केव, कॉन्केव में आप देख सकते हैं, दिस इज द कॉन्केव. कॉन्केव में क्या होता है कि कर्व्स इनवर्ड लाइक द इनसाइड ऑफ ए बाउल, मतलब के अंदर में धंसा हुआ है, एक जो कटोरा होता है उसके जैसा दिखने में है, अंदर में उसका, अगर ये मान लो कि दिस इज अ आर्क, मतलब एक जो आपका सर्कल है, सर्कल का एक पार्ट है, एक स्लाइटली एक आर्क है साइड साइड, उसमें आपका सेंट्रल में उसका जो सेंटर है, सेंटर में से आपका लाइट क्या हो रहा है, उसके अंदर वाले हिस्से से अगर लाइट आ रही है, वो आप लोग उसको छोड़ दो, ये कॉन्सेप्ट को छोड़ दो, ये आप देखो कि ऐसा एक मतलब एक कटोरा जैसा, बॉल जैसा एक सरफेस है उसका, और लाइट क्या हो रहा है, बॉल जैसे सरफेस के ऊपर वो जो रेज आ रही है,
तो रेज जैसे उसके ऊपर आती है तो क्या होता है, मान लो ये पैरेलल रेज आ रही है इसके ऊपर, ठीक है, तो पैरेलल रेज इसके ऊपर आ रही है एक एक करके देख सकते हो। तो पैरेलल रेज क्या होता है कि जब भी ऐसा कॉनकेव जो मिरर होता है या कॉनकेव जो कोई भी ऐसा सरफेस होता है या कॉनकेव ग्लास होता है, तो उसमें आपका जो रिफ्लेक्शन होगा तो ऐसे पैरेलल रेज आके वहाँ पे इट विल हिट द सरफेस, डिफरेंट जो सरफेस डिफरेंट पार्ट में वो हिट करती है इंसिडेंट रेज, और हिट करने के बाद एज इट इज़ कर्व्ड, तो ये थोड़ा सा ये कर्व्ड है, मतलब ये थोड़ा सा अंदर में ऐसे बॉल जैसा स्ट्रक्चर है, मतलब एक कटोरा जैसा है, तो वो क्या करेगी जो लाइट को जो इंसिडेंट लाइट है एक जगह में वो लाइट को रिफ्लेक्ट करके एक सेंट्रल पॉइंट में भेजती है। दिस सेंट्रल पॉइंट मतलब जो लाइट पैरेलली आ रही है, ठीक है, लाइट रेज एक्चुअली द बीम ऑफ लाइट और रेज आके वहाँ पे गिरती है, मतलब दैट जो सरफेस है सरफेस के ऊपर गिरेगी, जैसे ही ये गिरेगी उसके बाद वो जो रिफ्लेक्शन होगा वो रिफ्लेक्टेड जो रेज है वो रिफ्लेक्टेड रेज भी एक ही जगह में मीट करता है, ठीक है, जो एक सेंट्रल पार्ट है उसमें मीट करता है। तो ये जो जहाँ पे ये लाइट मीट कर रही है, जो रिफ्लेक्टेड लाइट जो रेज है वो मीट कर रही है, इसको फोकस बोला जाता है, ठीक है, इसको फोकस बोला जाता है। और ये जो इंसिडेंट रेज है देखो ये पैरेलल टू ईच अदर है और कोई भी जगह में हिट करती है, तो बट वो जो रिफ्लेक्शन हो है उसका वो सेंट्रल ऑफ दैट आर्क होगा, मतलब वो जो अगर इसको आप एक सर्कल पकड़ो तो उसमें जो सर्कल का जो सेंटर होगा उसके उसमें वो भेजने की कोशिश करेगा। तो जहाँ पे वो लाइट मीट जो रिफ्लेक्टेड जो रेज है वो मीट करती है उसको फोकस बोला जाता है। तो इफ एन ऑब्जेक्ट इज़ वेरी क्लोज टू द मिरर, लाइट इज रिफ्लेक्टेड इन ए वे दैट एन एनलार्ज्ड अपराइट इमेज इज प्रोड्यूस, इफ द ऑब्जेक्ट इज वेरी फार अवे द इमेज इज रिड्यूस इन साइज एंड अपसाइड डाउन। तो क्या होता है, मान लो कि अगर ये जो लाइट है जो इनकमिंग रेज है जो लाइट का है कोई भी एक ऑब्जेक्ट में गिर के उसके बाद रिफ्लेक्ट करके ये मिरर में आ रही है, तो उसमें क्या होगा अगर ये सामने है वो ऑब्जेक्ट ज़्यादा दूर में नहीं है, ठीक है, तो क्या होगा ज़्यादा दूर नहीं होगा तो ये अपराइट आपका इमेज एंड एनलार्जमेंट होता है, मतलब जो ऑब्जेक्ट है उसको बड़ा करके दिखाएगा, ठीक है। बट क्या होता है अगर ऐसा ही कोई चीज़ है जो कि बहुत दूर है, ठीक है, बहुत दूर मतलब मान लो कि रियली बहुत दूर है 100 मीटर या 200 मीटर या फिर उससे भी ज़्यादा, एक्चुअली वो डिपेंड करता है, ये एस्ट्रोनॉमिकल हम लोग जो मिरर यूज़ करते हैं ना दैट इज़ ऑल्सो दिस, जैसे कि टेलीस्कोप में जो यूज़ होता है, तो वो उसमें उस केस में क्या होगा ये अपसाइड डाउन हो जाएगी एंड रिड्यूस इमेज, मतलब छोटा दिखेगा बहुत। तो आप इसको क्या कर सकते हो आगे पीछे करके वो जो टेलीस्कोप होता है वो फोकस को चेंज कर सकते हैं कि फोकस कहाँ पे लाना है, तो फोकस जैसे ही हो जाता है फिर वो ऑब्जेक्ट फिर से बड़ा दिखने लगता है। ओके, तो कॉन्वेक्स में क्या होता है, कॉन्वेक्स मतलब एक कर्व्ड आउटवर्ड होता है, मतलब जो मान लो कि वो कटोरा है, कटोरा का अंदर में लाइट नहीं गिर रही है बाहर में गिर रही है, तुम कटोरे को स्ट्रेट ऐसे मतलब नीचे नहीं रख रहे हो, हाथ में पकड़ा हुआ है और लाइट जो है कटोरा के अंदर नहीं आ रही है बाहर में जाके गिर रही है, तो ये सोच लो ऐसा सरफेस होगा उसका, तो दैट इज़ दैट बॉल आउटसाइड ऑफ द बॉल, सो दैट वन इज़ नोन एज द कॉन्वेक्स। तो ये आपका जो कॉन्वेक्स मिरर है ये दिस मिरर रिजल्ट इन इमेज योर आइज डिटेक्ट एज अपराइट एंड रिड्यूस इन साइज। तो क्या होता है इसमें अपराइट होता है स्ट्रेट जैसा है वैसा दिखेगा, बट क्या है छोटा इमेज को छोटा कर देता है, जो वाई इट इज देयर बिकॉज जो इनकमिंग रेज है वो जब रिफ्लेक्टेड होके दूर जा रही है, ठीक है, तो रिफ्लेक्शन के बाद वो जो इमेज है वो अपोजिट डिरेक्शन जहाँ से आ रही है वहाँ पर अपोजिट डिरेक्शन में जा रही है और आउटवर्ड यहाँ पे जितना भी लाइट ऐसे गिरेगी ना सब आउटवर्ड जाने की कोशिश करेगी, मतलब
आपको मैंने अगर पहले बताया होगा कि कॉन्वर्जिंग रेज, तो आपको मैं फिर से बता रहा हूँ कि कॉनकेव मिरर में क्या होता है, कॉन्वर्जेंस होता है, ठीक है। कॉन्वर्जेंस मतलब रेज अंदर में आ रही है, एक सिंगल पॉइंट में मीट करती है, कॉन्वर्जेंस होता है कॉनकेव में। और कॉन्वेक्स जो मिरर है, इसमें जो रेज है, दिस रेज विल इट, जो लाइट रेज है वो डाइवर्ज करते हैं, मतलब एक पॉइंट से बाहर आउटवर्ड जा रही है। तो उसमें अगर हम लोग वो जहाँ पे बाहर जा रही है उसको अगर एक्सटेंड करेंगे इनसाइड ऑफ दैट मिरर, तो एक इमेजिनरी पॉइंट में वो सब रेज मीट करेंगी। जो यहाँ पे देखो, जो अगर इसमें ये जो कॉन्वेक्स मिरर है, यहाँ पे जो इसका जो सरफेस है अगर पी है और लाइट ऐसे रेज, येलो कलर का जो रेज आ रही है और रिफ्लेक्शन भी हो रहा है उसका, तो उस वो जो बाहर में मतलब आउटवर्ड वो रिफ्लेक्शन हो रहा है, डाइवर्जेंट रेज है, डाइवर्ज करेगा एक पॉइंट से बाहर फैल जाएगा। तो अगर हम लोगों को कहाँ से वो डाइवर्जेंस हो रहा है, तो उसको अगर एक्सटेंड करेंगे हम लोग वो सरफेस से, तो एक सिंगल पॉइंट में वो सारे रेज मीट करती है। तो वो सिंगल पॉइंट आपका एफ है, ठीक है। तो एफ को हम लोग क्या बोलते हैं, फोकस। तो वो फोकस आपका ये जो सरफेस है, सरफेस के अंदर बी अंदर होगा, ठीक है, जो आपका कॉन्वेक्स मिरर है उसके अंदर में होगा। तो लेंस के बारे में अगर सोचोगे कि कॉन्वेक्स लेंस, वो भी आपका सेम ही है, यही टाइप टेक्नोलॉजी आप लोग, मतलब यही कॉन्सेप्ट है उसमें भी। तो रिजल्ट क्या होता है, इमेज योर आईज डिटेक्शन अपराइट एंड रिड्यूस इन साइज इमेज, ओके। एग्जाम्पल क्या है, देखो कॉन्वेक्स में ऐसा एक है, द साइड मिरर ऑफ कार आर कॉन्वेक्स मिरर, ऑब्जेक्ट्स इन मिरर आर क्लोजर देन दे अपीयर। मतलब क्या होता है कि इमेज छोटा दिखता है बट जो दूर दिखाता है आपको, क्या होता है कि इमेज जो है वो छोटा दिखाता है, वो जो एक्चुअल साइज है उससे छोटा दिखाता है, ठीक है। इसका मतलब जो यूजफुलनेस है, क्यों होता है कि इसका जो आसपास में बहुत सारा एरिया को कवर कर सकती है और एक छोटे मिरर में वो आपको दिखा रही है। अब देखो कि कैसे होता है, अगर एक मिरर है, ठीक है, या लेंस है, तो उसमें रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्टेड जो सरफेस में कैसे इमेज फॉर्म कर रहा है, तो वो देखो कि एक आपका अगर कॉन्वेक्स मिरर है तो ऐसे आपका आउटसाइड स्पून, तो आप सबसे इजी आप समझ सकते हो कि एक स्पून ले लो, स्पून का जो बाहरी हिस्सा है मतलब जो नीचे रहती है वो जो हिस्सा है उसमें अगर आपका फेस दिख रहा है तो ऐसे दिखेगा, तो वो आपका कॉन्वेक्स है। और अगर स्पून को आप सीधा मतलब अंदर वाला हिस्सा आपके फेस के सामने पकड़ोगे तो क्या होगा कि इनसाइड ऑफ स्पून ये आपका कॉनकेव है, तो उसमें इमेज आपका क्या होगा, बड़ा दिखेगा बट उल्टा हो जाएगा, ठीक है, ये आपका होगा। और कॉन्वेक्स में आपका इमेज छोटा हो जाएगा बट पूरा ही दिखेगा जैसा है। नाउ रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट, रिफ्रैक्शन मतलब इज द बेंडिंग ऑफ वेव एज इट इज पास फ्रॉम वन मीडियम टू अनदर मीडियम। मतलब लाइट रेज एयर से वाटर में जैसे ही एंट्री करेगी, इसका स्पीड डिफरेंट स्पीड में लाइट वेव ट्रेवल करेगी, तो ड्यू टू दैट इसमें थोड़ा सा बेंडिंग हो जाएगा लाइट का, ठीक है। तो ये देखो क्या हो रहा है एक्चुअली में, डेंसिटी, द अमाउंट ऑफ मास इन अ सर्टेन वॉल्यूम ऑफ डेंसिटी। तो क्या होगा, जहां पे ज्यादा डेंस होगा तो वहां पे आपका लाइट क्या होगा, स्पीड कम हो जाएगा, बेंडिंग हो रहा है उसमें। तो एग्जांपल ऑफ रिफ्रैक्शन क्या है, व्हेन ए स्ट्रॉ इज प्लेस्ड इन वाटर इट लुक्स लाइक दिस। तो एक स्ट्रॉ को आप ऐसे एक ग्लास में डाल दो ऐसे, इफ यू कीप दैट स्ट्रॉ देयर, तो जो स्ट्रॉ है, स्ट्रॉ में आपका एक्चुअल जो उसका जैसे दिखने में होना चाहिए वो नहीं दिखेगा, थोड़ा सा बेंडिंग हो रहा है, आपके आँख में आ रहा है बेंड होके लाइट, तो यही आपका रिफ्रैक्शन है। इन दिस केस द लाइट रेज आर स्लोड डाउन बाय द वाटर एंड आर बेंड कॉजिंग द स्ट्रॉ टू लुक ब्रोकन। देखो ये कैसा दिख रहा है,
The two mediums in this example are the air and water. तो air medium में पहले straw है, उसके बाद जैसे ही water में जो reflection हो रहा है ना उसमें light जाके गिर के फिर reflected हो रही है, तो जैसे ही light water medium में जाके reflect करेगी तो वो bend हो जाएगी. तो जैसे ही bend होगी हम लोगों ऐसे broken अलग उसका जो continuity है वो broken, मतलब वो अलग उसका जो shape है, shape तो same है but उसका जो position है वो change हो रहा है, bending हो रहा है. That is known as refraction. ठीक है. अच्छा दूसरा है आपका मैग्नीफाइंग ग्लास. तो मैग्नीफाइंग ग्लास में ऑब्जेक्ट लार्जर दिखती है ड्यू टू रिफ्रैक्शन. द लाइट वेव्स ट्रैवलिंग इन द एयर चेंज डिरेक्शन व्हेन दे एंटर इन द ग्लास. तो ये क्या होगा, जो जैसे ही आप लाइट नॉर्मल एयर में जो लाइट मूव कर रही है वैसे जैसे आप ग्लास से उसको देखोगे तो इनलार्जमेंट हो जाएगा उसका. तो इसीलिए हम लोग ऐसे मैग्नीफाइंग ग्लास यूज करते हैं टू सी द स्मॉल थिंग्स. डिफ्रैक्शन, डिफ्रैक्शन कैसे होता है, डिफ्रैक्शन इज द बेंडिंग और स्प्रेडिंग एंड इंटरफेरेंस ऑफ द वेव्स व्हेन दे गो थ्रू अ नैरो ओपनिंग. तो ये आपका एक प्रिज्म है, जैसे प्रिज्म में लाइट डिफरेंट डायरेक्शन में आके गिरती है तो प्रिज्म में जो लाइट है वो लाइट आपका डिफ्रैक्शन हो जाएगा, मतलब जो डिफरेंट विजिबल लाइट का जो डिफरेंट वेवलेंथ में जो डिफरेंट कलर है वो आपको दिखेगा. जैसे यहाँ पे देखो विव जियोर कलर शो कर रहा है, विव जियोर इज शोइंग देयर. और इन केस ऑफ ए रेनबो, रेनबो में भी आपका डिफ्रैक्शन होता है. Now radio waves can diffract around hills, mountain and even the whole planet. Light waves can diffract through tiny slits. तो ऐसे आपका diffraction होगी. And X-ray can diffract around atoms. तो ये already हम लोगों ने discuss किया है कैसे electromagnetic waves have a huge range of wavelength. If the wavelength is of smaller, of a similar size to gap इन ए हार्बर वॉल देन इट वेव्स विल डिफ्रैक्ट एज शोन. यहाँ पे देखो कि ऐसे जो जो गैप है उसका सिमिलर अगर होगा वेवलेंथ तो यह डिफ्रैक्शन होगा. डिफ्रैक्शन ट्रांसमिशन ऑफ लाइट, ट्रांसमिशन इज द पासिंग ऑफ वेव्स थ्रू ए मीडियम. तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स इन इज प्रोड्यूस एंड वेव ट्रैवल्स फ्रॉम स्टेशन transmitter out in all directions at the speed of light. तो ये आपका रेडियो स्टेशन में जो लाइट वेव है वो ट्रैवल ऐसे ही करती है. तो what happens when the light hits this object, glass of water? आप ये सोचो स्कूल बस में के जो विंडो है उसमें अगर लाइट जब रिफ्लेक्ट करती है, नोटबुक पेपर वैक्स्ड पेपर ये सब आप सोचो इसके ऊपर, नोटिस करो इसको क्या हो रहा है. ग्लास ऑफ वाटर, लाइट ग्लास ऑफ वाटर में क्या कैसे रिफ्लेक्ट करती है या फिर कैसे उसका नेचर होता है बताओ, टेक्स्ट बुक के ऊपर कैसे डिफरेंट ये नोटिस करके मुझे बताओ. थ्री टाइप्स ऑफ मटेरियल, ये आप लोग क्लास सिक्स से पढ़ रहे हो या फाइव से पढ़ रहे हो, आई डोंट नो, आई थिंक हाँ क्लास फाइव में भी आपका यही सेम चीज़ है. देयर आर थ्री टाइप्स ऑफ materials. First one is transparent. Transparent allows light to pass through this that material. तो light इस पार से उस पार चली जाएगी, it block नहीं होगा. तो transparent object वही होता है जैसे कि transparent glasses, तो उसमें light बाहर से पूरा object दिखता है. Translucent मतलब अगर color कर दोगे glass में कोई material change करके उस glass को बनाया जाएगा तो थोड़ा सा light उसमें से pass करेगी तो हम लोगों को जो लाइट है थोड़ा सा वो दिखेगा, बट फुल जो व्यू है मतलब जो टोटल ऑब्जेक्ट है वो बाहर का जो ही चीज़ है पूरा नहीं दिखेगा. तो थोड़ा सा ऑब्जेक्ट उसमें लाइट रेज थोड़ा सा उसमें एब्जॉर्ब हो जाती है एंड ऑल्सो जो पूरा लाइट है वो नहीं आता है. और ओपेक मतलब ऐसा ही मटेरियल से बना है और कि लाइट पेनिट्रेट नहीं कर पाएगी उस मटेरियल को, तो लाइट विल रिफ्लेक्ट बैक और विजिबिलिटी ज़ीरो है उसमें, मतलब लाइट उसको इस पार से उस पार नहीं जा पाएगी तो नहीं दिखेगा वो.
तो ट्रांसपेरेंट में परमिट द लाइट टू पास थ्रू इट, देन वी हैव ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट्स लाइक दिस. ठीक है, एग्जांपल है ट्रांसल्यूसेंट मटेरियल दैट ट्रांसमिट सम लाइट बट ऑल्सो स्कैटर लाइट इन ऑल डिरेक्शन. तो ये देख सकते हो कि हम लोग बनाते हैं. नाउ ट्रांसल्यूसेंट ऑब्जेक्ट्स, थिन टिश्यू पेपर, वैक्स पेपर, टिंटेड कार विंडोज, फ्रॉस्टेड ग्लास, क्लाउड्स, दिस आर द ट्रांसल्यूसेंट ऑब्जेक्ट्स. एग्जाम्पल इसका ही है. ओपेक मतलब एकदम, द मटेरियल दैट डज नॉट अलाउ, दैट डज नॉट अलाउ द लाइट टू पास थ्रू इट, तो उसमें ओपेक होगा. हेवी वेट पेपर, कार्डबोर्ड, एल्यूमिनियम फॉयल, ब्रिक, मिरर, बिल्डिंग. अच्छा, मिरर देखो, मिरर कैसे बनता है. मिरर में क्या होता है कि पहले एक जो टाइम था उसमें सिल्वर जो मटेरियल यूज़ होता था, तो सिल्वर मिरर यूज़ करते थे. कैसे, कोटिंग जो होता था वो सिल्वर का कोटिंग होता था, सिल्वर. नाउ वी यूज़ डिफरेंट थिंग्स लाइक मर्करी एंड सम अदर थिंग्स टू कोट दैट ग्लास. तो ग्लास में जैसे कोट करोगे तो ग्लास क्या होगा, ब्लॉक हो जाएगा. लाइट विल नॉट लाइक द ऑब्जेक्ट, दिस ऑब्जेक्ट विल नॉट अलाउ लाइट टू पास थ्रू इट एंड इट विल रिफ्लेक्ट बैक. तो आपका वैसे ही आपका वो इट विल क्रिएट अ मिरर. देन स्टोन्स एंड रॉक्स एंड डिफरेंट हेवी मेटल्स, दिस काइंड दिस थिंग्स आर ओपेक ऑब्जेक्ट्स. तो शेडोज क्या होता है, शेडोज आर द लाइक व्हेन द लाइट आर ब्लॉक्ड दैट क्रिएट द शेडो, शेडोज आर देयर. द रेज आर देयर, तो रेज एक पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट पे जैसे ही इट विल फॉल एंड इफ द ऑब्जेक्ट इज ओपेक ऑब्जेक्ट विल नॉट अलाउ द लाइट टू पास थ्रू इट देन इट क्रिएट द शेडोज. होप यू लाइक दिस लेक्चर. थैंक यू फॉर लिसनिंग टू दिस लेक्चर. होप यू, इफ यू हैव एनी काइंड ऑफ डाउट और एनी सजेशन यू कैन राइट इन द कॉमेंट सेक्शन.